आइसक्रीम खिलाने का सबसे बेस्ट तरीका बताता हूँ। फ्रेश मैंगो कटिंग कर लेना, मिक्सी में डालना, 5 से 7 खजूर डाल देना, मैंगो डाल देना, कोकोनट के टुकड़े करके डाल देना और थोड़ा सा उसमें या तो कोकोनट मिल्क डाल देना या नॉर्मल मिल्क डाल देना। इसी हिसाब से गाढ़ा पेस्ट है, ज़्यादा नहीं डालना। पेस्ट बन जाएगा, उसको एक बाउल में लेके चोर्स में फ्रिज में लगा दो। लगाने के बाद या तो लगाने से पहले उसमें थोड़े ड्राई फ्रूट भी ऐड कर सकते हो ताकि बच्चों को फ्लेवर आए। फ्रिज में लगा देना, सारी रात में रेडी हो जाएगा। एक तो बच्चे को पता नहीं चलेगा क्या खाया क्या नहीं खाया, आइसक्रीम की आइसक्रीम हो जाए। दूसरा, घर में सब कोई खा सकता है। अगर कोई जिम जाता है वो प्री वर्कआउट में भी खा सकता है, अगर उसको शुगर की क्रेविंग तो वो भी खा सकता है।